मेरे दोस्त, आपने कभी सोचा है कि चीनी स्ट्रीट फूड की वास्तविक जायका क्या है? यहाँ पर मिलते हैं मोमो, जियाओजी, बाओजी और जिम्बिंग जैसे व्यंजन जिनमें अदरक, लहसुन और चिली का मिलान है। यहाँ के फूड स्टॉल्स पर मिलते हैं नूडल्स, फ्राइड राइस, सूप और चिली पोटैटो जैसे व्यंजन जिनका स्वाद मसालेदार, खट्टा और मीठा होता है। चाहे आप शाकाहारी हो या मांसाहारी, चीनी स्ट्रीट फूड में हर किसी के लिए कुछ न कुछ जरूर मिलता है। तो आइए इस स्वादिष्ट सफर में चलें और चीनी स्ट्रीट फूड के जायके का आनंद लें।